বিশ্বে সামরিক শক্তিতে এগিয়ে গেল বাংলাদেশ অবিশ্বাস্যভাবে। একথা সত্যি বিশ্বাস করার মতো নয় যে বাংলাদেশের এতটা অগ্রগতি হয়েছে, তবে কথাটা সত্যি, খবরটাও সত্যি, তাই সকলেরই চোখ কপালে উঠছে। কেউ ভাবতেও পারেনি বাংলাদেশের এতটা অগ্রগতি হবে, তাও আবার সামরিক শক্তি। আসসালামু আলাইকুম নাজরীন, মে হু এহসান খান ওর আপ দেখ রহে হ্যায় হামারা ইউটিউব চ্যানেল এহসান রিয়াকশন উইথ এহসান। ভিউয়ার্স, ওয়েস্ট বেঙ্গল মিডিয়া বার বার ওর বড়ি তারিফ কর রহা হ্যায় কি কিস তরহ সে জনাব বাংলাদেশ কি আর্মি জো বহুত হি আচ্ছি পজিশন পর আ রহি হ্যায়, ইয়ানি বাংলাদেশ ইকোনমি কে বাদ अब अपनी मिलिट्री को भी बेहतर करता हुआ नज़र आ रहा है और सरप्राइज़ दे दिया है उसने स्पेशली हमें यानी इंडिया को और साथ ही साथ म्यांमार को। और किस तरह से बांग्लादेश इतनी स्पीड से यानी 45 रैंक से नंबर पर अब डायरेक्टली वो 40 नंबर पर आ गया है, यानी इतनी अच्छी पोजीशन पर बांग्लादेश इकॉनमी के बाद अब अपनी मिलिट्री पार को भी मजबूत कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है, स्ट्रॉन्ग कर रहा है। लेकिन ये भी वेस्ट बंगाल इंडियन जो मीडिया है व्यूवर्स वो ये कह रहा है कि बांग्लादेश जिस तरह जीडीपी में बहुत ज़्यादा तरक्की कर रहा है, जिस तरह बड़ी स्पीडी जीडीपी उनकी इंक्रीज कर रही है, उसी तरह बांग्लादेश की जो आर्मी है मिलिट्री पार भी बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से तरक्की कर रही है, इंक्रीज कर रही है। इसके ऊपर ये वीडियो है, पहले हम वीडियो देख लेते हैं फिर इसके ऊपर डिटेल से बात करेंगे, मैं रिएक्शन भी दूंगा आपको, सब कुछ इसमें बताऊंगा कि किस तरह से जनाब बांग्लादेश ने दुनिया को हैरान कर दिया और किस तरह से म्यांमार के आगे भी निकलने जा रहा है। और इंडिया बहुत ज़्यादा परेशान भी है कि अगर बांग्लादेश इसी स्पीड से रहा तो ये दुनिया की टॉप 10 फौज यानी फोर्सेज में मिलिट्री में आ सकता है बांग्लादेश। बढ़ते हैं, वीडियो देखते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है और ये इस वक्त वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल भी है दुनिया भर में कि बांग्लादेश की जनाब आर्मी बहुत ही बेहतर रैंकिंग की तरफ आ रही है आए रोज। जिस तरह आपको पता है कि इकॉनमी में तो बांग्लादेश ने अपना लोहा दुनिया में मनवा लिया है और उन्होंने दुनिया को बताया है, साबित किया है, शो करवा दिया है कि हमारी जो इकॉनमी है वो किस तरह से चल रही है और किस तरह से आए रोज वो माइलस्टोन हासिल भी कर रही है। एक्सपोर्ट्स इंपोर्ट्स आप देखते हैं बांग्लादेश में, लेकिन जी वीडियो देखते हैं फिर इसके ऊपर बात करेंगे। बढ़ते हैं वीडियो की तरफ, अगर अभी तक आपने हमारे YouTube चैनल एहसान रिएक्शन को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल पर नए आए हैं, अभी अभी विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें, वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें, लाइक ज़्यादा से ज़्यादा किया करें और कमेंट सेक्शन में आप अपनी फीडबैक से हमें ज़रूर आगाह भी किया करें। ले जी वीडियो देखते हैं फिर इसके ऊपर बात करेंगे, 3, 2, 1 एंड क्यू। বিশ্বে সামরিক শক্তিতে এগিয়ে গেল বাংলাদেশ অবিশ্বাস্যভাবে। একথা সত্যি বিশ্বাস করার মতো নয় যে বাংলাদেশের এতটা অগ্রগতি হয়েছে, তবে কথাটা সত্যি, খবরটাও সত্যি, তাই সকলেরই চোখ কপালে উঠছে। কেউ ভাবতেও পারেনি বাংলাদেশের এতটা অগ্রগতি হবে, তাও আবার সামরিক শক্তিতে, নিজেদের দেশকে সামরিক শক্তিতে এভাবেই এগিয়ে নিয়ে গেল বাংলাদেশ। দেশটির সশস্ত্র বাহিনী যুদ্ধের জন্য নয় বরং শান্তির জন্য, শান্তি রক্ষার মিশনে বাংলাদেশ শীর্ষে। বাংলাদেশ সামরিক বাহিনীতে যা আছে তা কি আপনি জানেন? কি কি রয়েছে সামরিক বাহিনীতে বাংলাদেশের যা নিয়ে বাংলাদেশ গর্ব করে? বাংলাদেশের আগে কোন কোন দেশ রয়েছে? শ্রীলঙ্কা, নেপাল, ভুটান রয়েছে বাংলাদেশের ঠিক পরে। চলতি বছরে বিশ্বের সামরিক শক্তির দিক দিয়ে 40তম অবস্থানে রইল বাংলাদেশ। দক্ষিণ এশিয়ার দেশগুলোর মধ্যে সামরিক শক্তির দিক থেকে বাংলাদেশের অবস্থান চতুর্থ। বাংলাদেশের চেয়ে এগিয়ে রয়েছে ভারত, পাকিস্তান, মিয়ানমার। বিশ্বের 145টা দেশের সামরিক সক্ষমতা নিয়ে তালিকা প্রকাশ করেছে গ্লোবাল ফায়ার পাওয়ার .com। সশস্ত্র বাহিনীর আকার, অর্থনৈতিক অবস্থা, লজিস্টিক সাপোর্ট, ভৌগোলিক অবস্থানের মতো 7টি বিষয়ে আগের থেকে অনেক এগিয়ে গেছে বাংলাদেশ, আর এটাই সকলকে আশ্চর্য করে দিচ্ছে। সবচেয়ে এগিয়ে রয়েছে যুক্তরাষ্ট্র, পরেই রয়েছে রাশিয়া, চীন, ভারত, যুক্তরাজ্য, দক্ষিণ কোরিয়া, পাকিস্তান, জাপান, ফ্রান্স, ইতালি। তবে বাংলাদেশের এই সফলতা একটু অবাক করার মতোই। বিশ্বে সামরিক শক্তিতে অবিশ্বাস্যভাবে এগিয়ে যাওয়ার ঘটনা ঘটিয়ে দিয়েছে বাংলাদেশ। বাংলাদেশের সেনাবাহিনীতে সক্রিয় সেনা রয়েছে আনুমানিক 1,75,000। সেনাবাহিনীতে ট্যাঙ্কের সংখ্যা 281টি। সেলফ প্রোপেলড আর্টিলারি রয়েছে 30টি। টয়েড আর্টিলারির সংখ্যা 370টি আর রকেট আর্টিলারি রয়েছে 70টি। সামরিক বাহিনীতে 45টি যুদ্ধ বিমান, 45টি অ্যাটাক বিমান, 12টি কার্গো বিমান, 12টি ট্রান্সপোর্ট বিমান, 57টি প্রশিক্ষণ বিমান আর এই যে দেখা যাচ্ছে 69টি হেলিকপ্টার রয়েছে।
গ্লোবাল ফায়ার পাওয়ারের কাছে তথ্য রয়েছে, বাংলাদেশে 1,43,988 বর্গ কিলোমিটারের ভূমি থাকতে পারে। নৌবাহিনীর সদস্য সংখ্যা আনুমানিক 30,000। নৌবাহিনীর জাহাজগুলোর মধ্যে ফ্রিগেট 7টি, কর্বেট 7টি, সাবমেরিন 2টো, টহল নৌযান 30টি, মাইন ওয়ারফেয়ার রয়েছে 5টি। যুদ্ধ করে বিজয় অর্জনকারী দেশ বাংলাদেশ মাথা উঁচু করে চলে দেশটা। নিজেদের প্রশিক্ষণের মাধ্যমে উপযুক্ত করে তুলছে তারা বিশ্বের কাছে নিজেদেরকে প্রত্যেক বছর। আর এবছর তারা 40তম স্থানে উঠে এসেছে। ঠিক কত থেকে টপকে 40-এ এসেছে সেটা তো শুনলে আপনি আরো অবাকই হবেন। দেশটির সশস্ত্র বাহিনী যুদ্ধের জন্য নয়, শান্তির কথা বলে। তার এই সফলতা অবাক করে দেয় কিছু দেশকে তো বটেই। বাংলাদেশের সামরিক শক্তির গর্ব বাংলাদেশ সেনাবাহিনী। যুদ্ধের ময়দানে জন্ম নেওয়া একমাত্র সামরিক বাহিনী এই দেশে রয়েছে। তো ভিউয়ার্স, আপনি এই ভিডিও দেখিয়ে বহুত হি শানদার রিপোর্ট থি। কিস তরহ সে মে আকসর কাহা করতা হুঁ কি জব আপকা কোই দুশমন আপকি তারিফ করতে তো কিতনা আচ্ছা ফিল হোতা হ্যায় না, আর বহুত হি প্রাউড বান্দা করতা হ্যায় ইয়ার। দেখিয়ে ওয়েস্ট বেঙ্গল মিডিয়া, ইন্ডিয়ান মিডিয়া ইয়ে ইসকে উপর বাত কর রহা হ্যায় কি বাংলাদেশ ইকোনমি কে বাদ কিস তরহ সে আপনি মিলিটারি কো ভি পাওয়ারফুল বানা রহা হ্যায় আর কিস তরহ সে জিস তরহ বাংলাদেশ কি জো জিডিপি ইনক্রিজ হো রহি হ্যায় আব উসি স্পিড কে সাথ বাংলাদেশ কি জো মিলিটারি হ্যায় ভো ভি বেহতর হো রহি হ্যায়। চাহে বাংলাদেশ কি জো মিলিটারি পাওয়ার হ্যায় দুনিয়া মে ও দো স্টেপ यानी आगे है म्यांमार, लेकिन बताया ये जा रहा है कि जिस स्पीड से बांग्लादेश आ रहा है इस वक्त वो म्यांमार को भी पीछे छोड़ देगा, वो इंडिया के बराबर में आने की पूरी जोर लगाएगा। यानी टॉप 10 में अगर आ जाता है तो फिर तो भाई आप कि जो बड़ी फौज के तौर पर, बड़ी मिलिट्री पार के तौर पर आपको जाना जाता है, फिर आपके बगैर दुनिया में कोई बड़ा फैसला नहीं होता। यही वजह है कि अब जनाब बांग्लादेश ने अपनी रैंकिंग किस तरह से बेहतर की है, फिर दुनिया का मीडिया भी आपको इस तरह कवरेज देता है, फिर आपकी तारीफें भी करता है, फिर आपके बारे में बातचीत भी होती है। यही वजह है कि अब देखें वेस्ट बंगाल मीडिया किस तरह से बांग्लादेश को लेकर के, बांग्लादेश की इस सक्सेस को, इस बड़ी कामयाबी को लेकर दुनिया में बता रहा है, चर्चे हो रहे हैं। यही बांग्लादेश पहले कहा करता था, या बांग्लादेश के बारे में ये इंडिया कहा करता था, ये वेस्ट बंगाल मीडिया कहा करता था कि देखें जी जो बांग्लादेश के बड़े बड़े मनसूबे हैं वो जेलस फील होके करते थे, ये ट्रैप हो कर रहे हैं बांग्लादेश को, जो इनके साथ जो इनके पार्टनर्स हैं जिस तरह से जापान है और चाइना है और दिगर जो साउथ कोरिया है, बड़ी बड़ी जो इन्वेस्टमेंट आ रही है बांग्लादेश में, वो कह रही हैं इनको ट्रैप करने के लिए सारी चीज़ें की जा रही हैं। लेकिन जैसे ही बांग्लादेश में ये काम होना शुरू हो गए हैं, प्रोजेक्ट्स बनना शुरू हो गए हैं, बांग्लादेश ने अपने आप को ठीक करना शुरू कर दिया, चाहे वो देखें ना अब वो किस तरह से अपनी आर्मी को बेहतर कर रहा है, तो मेरे ख्याल में ये जवाब है, ये उन सवालों का जवाब है जो आए रोज कोई प्रोपेगेंडा करते हैं, कोई ना कोई उसके ऊपर जनाब वावेला करते हैं, कोई ना कोई उसके ऊपर जनाब शोर मचाया जाता है मीडिया के ऊपर। लेकिन अब वही वेस्ट बंगाल मीडिया जनाब इंडियन आर्मी की, मिलिट्री पार की तारीफें करने पर मजबूर हो रहा है और कह रहा है कि जिस तरह से बांग्लादेश ने अपनी इकॉनमी को बेहतर किया है, अब जनाब उसी तरह से बांग्लादेश अपनी आर्मी को, मिलिट्री पार को भी बेहतर कर रहा है और 40वें नंबर पर आ गया है ग्लोबल इंडेक्स में। और ये बड़ी बात है जिस तरह से वो रैंकिंग बताई गई, दिखाई गई। व्यूवर्स, ये वीडियो और ये रिपोर्ट आपको कैसी लगी इसके बारे में आपने फीडबैक ज़रूर देना है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ एक बार फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए एहसान खान को इजाज़त दीजिएगा और अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।